नमस्ते बच्चों, आज हम मजेदार और रंग बिरंगे पक्षियों के बारे में पढ़ेंगे। ये है बच्चों फ्लेमिंगो। इसे हिंदी में फ्लेमिंगो कहते हैं। यह नमक वाले पानी की झीलों में रहता है और इसके लंबे पैर गहरे पानी में चलने में मदद करते हैं। ये है बच्चों पैरट। इसे हिंदी में तोता कहते हैं। ये इंसानों की आवाज की नकल कर सकता है और फल बीज खाना पसंद करता है। ये है बच्चों हमिंग बर्ड। इसे हिंदी में हमिंग बर्ड कहते हैं। ये पीछे की ओर भी उड़ सकता है और फूलों का रस पीता है। ये है बच्चों स्वान। इसे हिंदी में हंस कहते हैं। यह जीवन भर एक ही साथी के साथ रहता है और पानी में सुंदर तैरता है। ये है बच्चों रॉबिन। इसे हिंदी में रॉबिन कहते हैं। ये सुबह मीठी आवाज में गाना गाता है और कीड़े खाता है। ये है बच्चों वुडपिकर। इसे हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। ये पेड़ में छेद करके कीड़े निकालता है और उसी में घोंसला बनाता है। ये है बच्चों डक। इसे हिंदी में बत्तख कहते हैं। इसके पैरों में जाली होती है जिससे यह अच्छे से तैर पाता है। ये है बच्चों पेंगुइन। इसे हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। यह उड़ नहीं सकता लेकिन पानी में बहुत तेज तैरता है। ये है बच्चों टूकैन। इसे हिंदी में टूकैन कहते हैं। इसकी बड़ी चोंच फल तोड़ने और शरीर ठंडा रखने में मदद करती है। ये है बच्चों ब्लू जे। इसे हिंदी में ब्लू जे कहते हैं। यह बहुत चालाक पक्षी है और दूसरी चिड़ियों की आवाज की नकल करता है। ये है बच्चों रेनबो लॉरिकीट। इसे हिंदी में रेनबो लॉरिकीट कहते हैं। यह रंग बिरंगा पक्षी फूलों का रस पीता है। ये है बच्चों कॉकाटू। इसे हिंदी में कॉकाटू कहते हैं। यह इंसानों से जल्दी दोस्ती करता है और सिर के पंख खड़े करता है। ये है बच्चों स्कारलेट आइबिस। इसे हिंदी में स्कारलेट आइबिस कहते हैं। यह कीचड़ में खाना खोजता है और लाल रंग का होता है। ये है बच्चों कार्डिनल। इसे हिंदी में कार्डिनल कहते हैं। यह चमकदार लाल रंग का पक्षी होता है। ये है बच्चों सनकोन्योर। इसे हिंदी में सनकोन्योर कहते हैं। यह पीले नारंगी रंग का होता है और बहुत शोर करता है। ये है बच्चों कैनरी। इसे हिंदी में कैनरी कहते हैं। ये गाना गाने वाला पक्षी है और इसकी आवाज मीठी होती है। ये है बच्चों गोल्डफिंच। इसे हिंदी में गोल्डफिंच कहते हैं। यह छोटे बीज खाता है और उड़ते समय लहराता है। ये है बच्चों गोल्डन फेजेंट। इसे हिंदी में गोल्डन फेजेंट कहते हैं। यह बहुत चमकीले रंगों वाला पक्षी होता है। ये है बच्चों पीकॉक। इसे हिंदी में मोर कहते हैं। यह बारिश में पंख फैलाकर नाचता है और भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ये है बच्चों किंगफिशर। इसे हिंदी में किंगफिशर कहते हैं। यह पानी में गोता लगाकर मछली पकड़ता है और बहुत तेज उड़ता है।